इस कूड़े में पड़े हिटाची के विंडो एसी का आज होना है रीइंस्टॉलेशन, जिसके लिए हमें चोरों के माफिक इस दरवाजे से ग्रिल को उतारना पड़ा और फिर उसी विद्या का इस्तेमाल करते हुए हमने शीशे को भी खोल दिया। अब एसी की ग्रिल की थोड़ी बहुत एडजस्टमेंट करके हमने स्क्रू का जेंडर चेंज कर उसे कील बनाकर ठोक दिया और हमने फिटनेस को दिखाते हुए एसी को अपने बाहुबल से उसकी जगह पर विराजमान कर दिया। जिसके बाद अब ये एसी विंडो एसी से बिल्कुल वेंटिलेटर एसी बन चुका है और फिर इस एसी के खान पान के लिए हमने लगाया इसमें स्टेबलाइजर। अब चोर को अंदर आने की जरूरत नहीं, उसका काम बाहर से ही हो सकता है।